बिरजू नाम का किसान हर दिन प्यार से टमाटर उगाता था। एक रात जब वह टमाटर लेकर घर लौट रहा था, तभी एक चुड़ैल सामने आ गई। उसने टमाटर को खून समझा और मज़े से खाने लगी। स्वाद ऐसा था कि वो बिरजू के पीछे पीछे उसके घर तक पहुंच गई। रात भर चुड़ैल ने सारे टमाटर खा डाले। अगले दिन खेत में भी सारे टमाटर गायब थे। बिरजू को धक्का लगा और वह बेहोश हो गया। चुड़ैल को अपने किए पर पछतावा हुआ। वह पहाड़ी से जादुई पानी लाई और बिरजू के नए पौधों पर डाला। पलक झपकते ही टमाटर फिर से उगाए। अब चुड़ैल हर रात टमाटर खाती।